अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। आपके सामने हाजिर है दुआ कुकिंग रेसिपीज़। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बनाना शेक। गर्मी है बहुत, तो जूसेस और शेक्स का इस्तेमाल ज़्यादा होता है गर्मी की वजह से। तो आज हमने बनाया है बनाना शेक। इसके लिए हमें चाहिए बनाना, जिनको हमने कट कर लिया बारीक, और इसको अब हम ग्राइंडर में डालेंगे, जग में, और भी मिल्क ऐड करेंगे और शुगर ऐड करेंगे। ये हमने मिल्क डाला इसमें 1 गिलास, और अब हम इसमें शुगर डालेंगे 2 चम्मच। अब हम इसमें बर्फ़ ऐड करेंगे। ठंडा ठंडा अच्छा लगता है, तो 2 से 3 आइस क्यूब ऐड करेंगे इसमें। और ये ग्राइंड किया है, और ये हमारा मिल्क शेक तैयार है। बहुत गर्मी है, बच्चों को भी पिलाएं और बड़ों को भी। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।